डॉक्टर साहब खांसी हो रही है। कितने दिनों से? 1 हफ्ते से। ए भगवान, इतने दिनों से कहाँ थे तुम? बताओ। बिक्री बढ़ाने को आ जाते। इधर डॉक्टर की बिक्री बढ़ा दी है। हाँ, बिक्री बढ़ा दो यार। आजकल कस्टमर बहुत आते, कम आते। चलो चलो, 1 हफ्ते से आपको खांसी जुकाम हो रहे हैं। तब तो इम्पोर्टेंट बात है भाई। 1 हफ्ते से बहुत लोगों को 1 हफ्ते से खांसी किसी को नहीं हो रही है। आप हो, आप पहले आना था। चलो खांसी की दवाई भी आप मंगानी पड़ेगी भाई। चलो ढूंढती हूँ मैं। हाँ, ये दवाई सुबह शाम खानी है। लो, और पैसे हुए आपके 20 रुपए। जाओ, ये लो, बाय।